हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम आए हुए हैं लखनऊ के नाजा मार्केट में। यहाँ हम लोग एक अपने लिए एक पीसी खरीदने जा रहे हैं। तो चलिए हम आपको नाजा मार्केट दिखाएंगे और जो पीसी ले रहे हैं वो भी हम लोग दिखाएंगे आपको। तो दोस्तों हम फाइनली पहुँच गए हैं नाजा मार्केट के पास। ये देखिए नाजा मार्केट, हम जा रहे हैं धीरे धीरे। अभी हम लोग पहुँच चुके हैं कंप्यूटर मार्केट में। देख रहे हैं आप लोग। तो फाइनली हम लोगों ने चूज़ कर लिया है सिस्टम। और ये रहा मदरबोर्ड और ये प्रोसेसर, ये फैन, i5 प्रोसेसर है। सो फाइनली हम लोग का CPU पैक हो गया। अब हम लोग निकल रहे हैं यहाँ से। चलते हैं सर, मिलेंगे, ठीक है? चलो भैया, चलो। अब हम लोग चल रहे हैं स्टेशन की तरफ। अब हम लोग यहाँ से निकल के जा रहे हैं स्टेशन की तरफ। वहाँ से शटल ट्रेन पकड़ेंगे अपने घर के लिए। चलते हैं अब। और बारिश भी हो रही है, देखते हैं टाइम से पहुंच पाते हैं या नहीं पहुंच पाते हैं स्टेशन पे। टाइम से अगर पहुंच गया तो ट्रेन पकड़ लेंगे, नहीं तो बस पकड़ना पड़ेगा हम लोगों को। काफ़ी लेट हो चुके हैं हम लोग बारिश की वजह से। ये देखिए विकास भाई हाथ में पकड़े हुए हैं CPU को, कहीं गिर न जाए। तो अभी हम लोग मार्केट से बाहर आ गए हैं। अब जाएंगे मेट्रो स्टेशन की तरफ। देखिए हम लोग जा रहे हैं मेट्रो स्टेशन की तरफ। वहाँ से मेट्रो से जाएंगे चारबाग मेट्रो स्टेशन। फिर चारबाग मेट्रो स्टेशन से निकल के वहाँ से हम लोग लखनऊ जंक्शन से ट्रेन पकड़ेंगे शटल एक्सप्रेस। वहाँ से बैठ के जौनपुर जाएंगे, जौनपुर से फिर अपने घर के लिए जाएंगे। अगर ट्रेन मिल जाती है तो ठीक है,
नहीं तो फिर बस का यात्रा करना पड़ेगा। तो अभी हम लोग मेट्रो स्टेशन गेट नंबर 2 के पास आ चुके हैं। अब जा रहे हैं अंदर, यहाँ से मेट्रो पकड़ेंगे। सो अभी हम लोग मेट्रो के अंदर प्रवेश कर चुके हैं। प्लेटफार्म के पास आ गए हैं। यहाँ से देखते हैं किस प्लेटफार्म से हमको ट्रेन मिलेगा 4 बाग जाने के लिए। यहाँ देखिए प्लेटफार्म नंबर 2 पे हमको ट्रेन मिलेगा 4 बाग जाने के लिए। 2 मिनट लगेगा आने में ट्रेन। ये देखिए 2 मिनट दिखा रहा है टाइम। 4 बाग जाने के लिए 2 नंबर से। हाँ, तो फाइनली हम लोग पहुँच चुके हैं प्लेटफार्म के पास। अब ट्रेन का इंतज़ार कर रहे हैं। हमें लग रहा है हम लोग समय से पहुंच जाएंगे रेलवे स्टेशन पे और ट्रेन भी पकड़ लेंगे अपना। देखते हैं। तो फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं 4 बाग मेट्रो स्टेशन। अब यहाँ से निकल कर हम लोग जाएंगे लखनऊ रेलवे स्टेशन। आई होप आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी हो। मिलेंगे हैं हम आपको अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए।